हेलो बच्चों, आज हम लोग आवाज पहचानो नाम बताओ गतिविधि करेंगे। तो चलिए मैं गतिविधि को शुरू करती हूँ। छन छन छन, ये तो पायल की आवाज। छन छन छन, ये तो पायल की आवाज। खन खन खन, ये तो चूड़ी की आवाज। खन खन खन, ये तो चूड़ी की आवाज। टन टन टन, ये तो घंटी की आवाज। टन टन टन, ये तो घंटी की आवाज। भो भो भो, ये तो कुत्ता का आवाज। भो भो भो, ये तो कुत्ता का आवाज। म्याऊ म्याऊ म्याऊ, ये तो बिल्ली की आवाज। म्याऊ म्याऊ म्याऊ, ये तो बिल्ली की आवाज। सर सर सर, ये तो पतंग की आवाज। सर सर सर, ये तो पतंग की आवाज। ची ची ची, ये तो चिड़िया की आवाज। ची ची ची, ये तो चिड़िया की आवाज। काव काव काव,